नमस्कार दोस्तों, ये मेरी YouTube पे पहली वीडियो है और मेरा YouTube पे चैनल बनाने का यही मकसद है कि आप स्वस्थ रहें और अपने परिवार को भी स्वस्थ रखें। यहाँ हम विभिन्न रोगों और उनकी दवाइयों के बारे में डिस्कस करेंगे। आपका समय व्यर्थ न करते हुए आज हम बिल्कुल बेसिक बीमारी से शुरू करते हैं, खांसी और जुकाम। सभी बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सभी को खांसी जुकाम थोड़ी सर्दी लगते ही हो जाता है और हम मेडिकल स्टोर से खांसी के लिए सिरप, जुकाम के लिए कुछ मेडिसिन ले लेते हैं जिनसे हमें फ़र्क तो हो जाता है, लेकिन कुछ समय बाद वे दोबारा हो जाते हैं। जुकाम में हम मेडिसिन ले लेते हैं तो वो वहीं के वहीं दब जाता है, हमारे शरीर में कफ इकट्ठा हो जाता है जिससे हमें सूखी खांसी हो जाती है और वह काफ़ी लंबे समय तक चलती रहती है। लेकिन इसके लिए हमारे आयुर्वेद में वर्णन है शीतोपलब्धि चूर्ण का, जिसको हम पुरानी से पुरानी खांसी और बिगड़े हुए जुकाम को सही कर सकते हैं। शीतोपलब्धि का उपयोग रेस्पिरेटरी डिजीज, खांसी, जुकाम, हाथ पैरों में जलन होती है उनके लिए प्रयोग कर सकते हैं। उसको आप विभिन्न मेडिकल स्टोरों से ले सकते हैं, काफ़ी ब्रांड के नाम से आती हैं, लेकिन उसे आप घर पे बना सकते हैं। उसको घर पे बनाने के लिए हमारे पास एक विधि है जिसमें आप 16 ग्राम मिश्री लेंगे, 8 ग्राम बंसलोचन लेंगे और 4 ग्राम पीपली, 2 ग्राम छोटी इलायची और 1 ग्राम दालचीनी, जिसको आप बिल्कुल चूर्णित कर लेंगे, मतलब फाइन पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। और उसको आपने सुबह शाम 2 ग्राम तो ये पाउडर लेना है और उसके साथ 1 ग्राम शहद अच्छे से मिक्स करके सुबह शाम लेना है और 1 हफ्ते लगातार प्रयोग करने पर आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। अब हम शीतोपलब्धि के लाभ और उपयोग के बारे में बात करेंगे, जिसकी काफ़ी लंबे समय से खांसी चल रही है और जुकाम बिगड़ा हुआ है। जैसे जुकाम दबने के बाद बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है, रात को बुखार आता है, हाथ पैर दुखते रहते हैं, उन चीज़ों में यह सबसे लाभदायक औषधि है। इसका प्रयोग हम मधु के साथ करते हैं और जैसा हमने बताया कि विधि में मिश्री यूज करते हैं तो इसका स्वाद काफ़ी अच्छा हो जाता है, तो इसको बच्चों को देने में भी आसानी होती है। इसका प्रयोग सब कर सकते हैं, तो आप इसका प्रयोग कीजिए। आप अपने घर परिवार में जो इन बीमारियों से ग्रस्त हैं उनको दीजिए और जो लाभ होते हैं उन्हें आप मुझे बताइए, आपको यह औषधि लेने के बाद कितना लाभ हुआ। आप इसका 1 हफ्ते तक लगातार इस्तेमाल कीजिए, आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए, अपने परिवार को स्वस्थ रखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।